Hello everybody, today we are back with one more video. As you know, the NEET UG exam is approaching. It's on May 5th, 2024. Today we are recording it on 29th of April. So we have exactly 1 week left. Today is Monday, the exam's on Sunday. So we'll give you the last minute preparation studies that you should do and absolutely that you should do. The things that helped both of us crack our exam. We'll do this video in two parts. So, पहले पार्ट में वी डिस्कस अबाउट व्हाट आर द थिंग्स दैट हैज टू बी डन इन द लास्ट वीक एंड इन पार्ट टू वी डिस्कस अबाउट द थिंग्स दैट हैज टू बी डन ऑन लास्ट डे द एग्जाम डे ऑन द एग्जाम डे या डी डे. ओके, सो वी स्टार्ट विद बायोलॉजी फर्स्ट. व्हाट डू यू नीड टू डू इन बायोलॉजी? इट इज एब्सोल्युटली एसेंशियल फॉर द लास्ट 1 week दैट यू नीड टू रीड बोथ द एनसीईआरटीज. इट विल नॉट टेक मोर देन 6 to 8 hours or maybe 10 hours for each book. So spend 2 days and read both the NCERTs. Yeah. And it is not only the theory part. So the exam main focus is on the MCQs. So you need to be very, very well versed with the solving MCQs, the two in time. Okay. Hamesha ek timer rakho and question solve karo. And major focus should be on diagrams. Direct NCERT के diagrams आते हैं labeling hide करके. So you have to give very important focus कि diagram में कौन सी चीज क्या labeled है. Exactly. And last week में you have to focus mainly on the quick revision. And don't go with the new concepts. ठीक है? If you had already left that few topics, don't touch them now. There is no point in touching it now. Now, the next most important thing which everyone faces difficulty is physics. So physics may be you have to go through the formulas. It has to be make sure that you do it in a very quick revision. And the one more most important thing in physics, solving the physics problems is time. You have to do these all of these things with a timer. बिना टाइमर से करने का कोई मतलब नहीं है. डेली 50 questions, 50 questions you have to attempt and it has to be done in 1 hour. उससे ऊपर लगना ही नहीं चाहिए. ठीक है, if you want तो बहुत सारे institutes के papers है जो 50-50 questions के papers होते हैं, sample papers, but they have to be full syllabus. Selected एक chapter, दो chapter के नहीं होने चाहिए. Full syllabus physics के 11th-12th मिला के you have to solve 50 questions every day. Exactly. Mainly topic wise आप पढ़ने में मतलब नहीं. बिल्कुल. ठीक है, इट हैज टू बी अ ग्रैंड रिविजन. जो भी अटेम्प्ट करते हो इट हैज टू बी कम्प्लीटली रैंडम. तो ये जो ऑप्शन है कि बहुत सारे इंस्टीट्यूट से जो अपने टेस्ट सीरीज को भेजते हैं, तो यू हैव टू सेलेक्ट दैट एंड डू अ ग्रैंड रिविजन ऑफ द मल्टीपल पेपर्स. प्रीवियस पेपर्स खोलो एंड डू द क्वेश्चन फ्रॉम दोज. ये बहुत जरूरी चीज है कि तुम्हारे पास 50 क्वेश्चन है, वो अलग अलग टॉपिक के आ रहे हैं. एक बार रोटेशन आया, फिर मोशन इन 2D आया, फिर सडनली मैग्नेटिज्म आया, फिर इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म. तो जब तक तुम एक क्वेश्चन से दूसरे क्वेश्चन में कॉन्सेप्ट्स के डिफरेंस में टाइम लगाओगे शिफ्ट करने में, तो तुम फाइनल पेपर सॉल्व नहीं कर पाओगे. इट हैज टू बी वेरी क्विक. एग्जैक्टली. कमिंग टू द नेक्स्ट वन, यू टॉक अबाउट दिस. ओके, सो केमिस्ट्री इज अगेन सेम. यू हैव टू अटेम्प्ट क्वेश्चन केमिस्ट्री में. जब भी करोगे टेक इट, मेक इट अ हैबिट कि इसको तुम तीन पार्ट्स में कर रहे हो, फिजिकल, ऑर्गेनिक, इनऑर्गेनिक. फिजिकल इज प्रैक्टिस. फिजिकल में और कुछ नहीं चाहिए. थर्मोडाइनमिक्स इज वन थिंग जिससे भर भर के क्वेश्चन आते हैं एंड यू कैन नॉट मिस दैट. थर्मोडाइनमिक्स के क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लो. ठीक है, इनऑर्गेनिक अगेन इज मेजरली फैक्ट्स. अगर तुम्हें अब तक याद नहीं हुए है वो, तो आगे भी याद नहीं होंगे एक हफ्ते में. You can't cram up that kind of knowledge in 1 week. And organic chemistry is a concept जो तुम्हारे अगर सही है तो you have to go by it. If not, just solve a few questions and hope कि वही same या similar questions आए जिन्हें तुम solve कर पाओ. I want to add one point in this. देखिए, there are some set questions, ठीक है, which keep on coming every year. So don't miss out on the previous year question papers. Definitely solve every previous year question paper without any failure. And
ये बात तो सच है ही है कि रिपीट क्वेश्चंस आते ही हैं. देयर इज नो डाउट इन दैट. इट हैपेंस एवरी टाइम देयर आर रिपीट क्वेश्चंस इन द पेपर. दे मे चेंज द वैल्यूज बट दे आर गोइंग टू गिव सम क्वेश्चंस व्हिच आर रिपीटेड एवरी ईयर. डोंट मिस ऑन दोस क्वेश्चंस. डेफिनेटली बिकॉज नोबडी एल्स विल मिस ऑन दोस क्वेश्चंस. एग्जैक्ट. सो यू हैव टू मेक श्योर यू डोंट मिस आउट ऑन इजी क्वेश्चंस. ठीक है. Most important. The most important. All the time we were talking about individual subjects, right? The most important thing which you need to do in the final week of your preparation is giving grand test. Grand test play a very important role, particularly in the last week. Okay? You need to write at least grand test on every second day. Kam se kam teen ग्रैंड टेस्ट तो लिखना है ही है. एंड इट हैज टू बी इन ए प्रॉपर एग्जाम ओरिएंटेड वे. तो लाइक इन द एग्जाम यू विल हैव योर टाइम फ्रॉम 2 to 5:20. मेक श्योर कि यू आर अटेम्प्टिंग योर पेपर इन दैट सेम टाइम फ्रेम. व्हाट दैट डज इज दैट ब्रिंग्स योर माइंड टू अ फ्रेम कि आई हैव टू बी मोस्ट एक्टिव ड्यूरिंग दिस टाइम ऑफ द डे. ऑल्सो यू हैव टू स्टार्ट एंड सिट एट 12. क्योंकि वेन यू रीच द वेन्यू यूल रीच बाय मैक्स 11 or 12. वहां पे सिक्योरिटी चेक होगा, बायोमेट्रिक होगा, उसके बाद यूल ऑल बी सीटेड. यूल बी वेटिंग टिल योर एग्जाम स्टार्ट्स एट 2. सो इट इज नॉट अ 3-3.5 hour थिंग. इट इज अ गुड 6 hour थिंग. यू रीच देयर ऑन टाइम, यू स्टार्ट योर जर्नी एंड बाय द टाइम यू फिनिश इट इज अ 6 hour थिंग. तो उस चीज के लिए मेंटली प्रिपेयर होना है. एग्जैक्टली. यू कैनॉट डू इट ऑन द on the day of exam if you had not done that earlier. Coming on to the next point that we have, group study kuch nahi hota, isko chhod do. At least aakhri 7 dino mein to chhod hi do bhai, jitna khud se ho raha hai wo karo. Kuch nahi hota group study. Definitely group seats to nahi milta hai. Definitely seats will be given to every individual personally. To group study to band hi kar do and start studying on your own. Make your strategy. And you need to be prepared for the situation individually. The most important thing, no new topics, huh? अब जो एक साल में दो साल में नहीं पढ़ा, ये मत सोचो कि अब तुम एक हफ्ते में वो नए नए टॉपिक्स पढ़ लोगे. हाँ, इफ किसी टॉपिक में डिफिकल्टी आ रही है और 2-3 पॉइंट्स है, मे बी यू कैन स्पेंड 15 मिनट्स ऑन इट. बट ऐसा कोई चीज मत उठाना जिसमें तुम्हें 2-3 घंटे लगे. पूरा एग्जाम कॉन्सेप्ट्स पे चलता है. तो लास्ट मिनट में जो नया कॉन्सेप्ट सीखने के लिए कोशिश करते हो तो इट विल नॉट बी पॉसिबल दैट इट विल रिटेन इन योर माइंड. तो ये कोई थियरी एग्जाम नहीं है. लास्ट मिनट में 2 marks का क्वेश्चन पढ़ लिया तो वो आंसर दिमाग में रहेगी, फिर मैं एग्जाम में दे देता हूँ. तो यू नीड टू नो द कॉन्सेप्ट. जो नया कॉन्सेप्ट है उसको टच नहीं करना है एंड जो प्रीवियस कॉन्सेप्ट है सिर्फ उन्हीं को रिवाइज करना है. किसी नए कॉन्सेप्ट पे 3 घंटे लगाओगे एंड मे बी उससे एक क्वेश्चन आए या हो सकता है क्वेश्चन ही ना आए. इंस्टेड वो 3 घंटे तुम अपने पुराने 5 कॉन्सेप्ट्स को रिवाइज करने में लगा सकते हो जिनसे शायद 5 questions or 4 questions आ जाए. सो इट्स ऑन यू हाउ यू वांट टू स्पेंड दिस लिटिल बिट ऑफ टाइम दैट यू हैव लेफ्ट. एंड फाइनली कमिंग ऑन टू द लास्ट थिंग, आखिरी दिन की स्ट्रेटेजी. एग्जाम डे की स्ट्रेटेजी हम पार्ट 2 में डिस्कस करेंगे बट फॉर द लास्ट डे सर विल टेल व्हाट ऑल नीड्स टू बी डन. The last day strategy actually is no strategy. Last day पे anxiety control करना है, इसके अलावा और कुछ नहीं करना है. You are going to give a very big exam. इसके बाद तो life change ही हो जाएगा. For that you need to be really prepared. तो जितना light minded रहोगे तो उतना अच्छा results आएंगे. ये तो tested and proved है. तो nothing to worry about. उस दिन ज़्यादा कुछ preparation नहीं करना है. एंड क्वेश्चंस के पीछे मत भागो एंड देन मटेरियल्स के पीछे मत भागो एंड डोंट डिस्कस विद एनीवन. डोंट डू एनी एक्टिविटी व्हिच मे इंक्रीज योर एंजाइटी. एग्जैक्टली. शाम के 6 बजे के बाद डोंट स्टडी आफ्टर 6 PM इन द इवनिंग. टेक अ ब्रेक, सिट विद योर फैमिली, रिलैक्स, हैव अ डिनर एंड देन स्लीप ऑन टाइम. दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग फॉर द लास्ट. एंड नो जंक फूड फॉर द एंटायर वीक बिकॉज एक बार एंग्जाइटी में वैसे भी पेट खराब हो जाता है एंड ऊपर से जंक फूड खा रहे हो तो फिर और खराब होने के चांसेस हैं. तो डोंट टेक दैट रिस्क. बाकी लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. एंड वी विल बी बैक विद द पार्ट 2 ऑफ दिस वीडियो डिस्कसिंग अबाउट द थिंग्स दैट हैज टू बी डन
on the day of exam. Stay tuned.